अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। पीएनएस एग्रो में आज मुझे विजिट करने का मौका मिला और मैं कह सकता हूँ कि वन ऑफ द बेस्ट फीड शॉप। और अगर आप गोट फार्मिंग इंडस्ट्री में हो तो यहाँ पे ज़रूर विजिट करें। और इनका प्रेजेंटेशन देने का तरीका इतना ज़बरदस्त लगा। इनके जितने भी प्रोडक्ट है इन्होंने अपने ब्रोशर में अपलोड किया है और वो सारे प्रोडक्ट किस काम में आते हैं वो सारी चीज़ इन्होंने बताई है। तो मैं तो 100% यहाँ से सेटिस्फाइड हूँ। और अगर आप गोट फार्म इंडस्ट्री में हो तो यहाँ पे ज़रूर विजिट करें, आपके काम की काफ़ी चीज़ यहाँ मिल जाएगी। और लास्ट में आता है इनका बार कोड, इसे स्कैन करें और भाई इनकी तरक्की में आप इनका साथ